हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल लव राइडर। तो स्वागत है आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल लव राइडर में। तो आज थोड़ा गाड़ी में घूमी होता है, तो गाड़ी से हम घूम रहे हैं। तो मेरे साथ है ड्राइवर पहर। इसका बलेनो कार है। तो आज आप लोगों को मैं दिखाऊंगा कि बलेनो कार कैसा है और इसमें घूमने का मजा कैसा है। तो गाइस, वीडियो को स्किप मत करना, देखते रहो मेरी वीडियो लास्ट तक। लाइक करना, सब्सक्राइब करना और थोड़ा बेल आइकन भी दबा देना। और इसका भी ब्लॉग है। हाँ सुनो। हेलो गाइस, माय नेम इज बहुत देवर्मा एंड मेरा भी एक छोटा मोटा चैनल है। मेरा चैनल का नाम है टिप्रासा एंटरटेनर्स। वहाँ पे मैं शॉर्ट वीडियो और ब्लॉग वगैरह डालता रहता हूँ। प्लीज इस चैनल को, ये मेरा दोस्त का चैनल है, प्लीज इस लव राइडर चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और ज्यादा से ज्यादा उसका वीडियो को शेयर कीजिए आप लोग, क्योंकि वो बहुत अच्छा कंटेंट वो अपलोड करता है इस चैनल में। प्लीज क्रिएट करता है। तो इस तरफ से नहीं था जाना, उस तरफ से था। तो फिर कोई बात नहीं। तो फिर भी मेरे दोस्त को प्लीज सपोर्ट कीजिएगा। हाँ, तो गाइस देखते रहो मेरी वीडियो लास्ट तक। Subscribe my YouTube channel and press the bell icon for more exciting videos. हम आए हैं यहाँ पे। ओह शिट मैन, फ्यूलिंग अप कराने। Yeah, really man, he's a fucking excellent. Oh, so we are filling up our Baleno car. So ये है वो गाड़ी जो हम घूमने वाले हैं आज, बलेनो। ये गाड़ी का ओनर है बहुत। तो यार करंट चला गया यार। हमारी टाइम ऐसा क्यों हुआ यार। तो गाड़ी का टायर, आप लोग यहाँ पे ज़रूर आना। ये है चकमगत, तेलमरा चकमगत का ब्यूसी। तो घूमेंगे फिरेंगे। ओ बिजली गया है, आया नहीं अभी तक। तो गाइस, आज आपका भाई कुछ आप लोगों को सरप्राइज करेगा। सरप्राइज नहीं, मेरे लिए भी सरप्राइज है कि मैं आज ट्राई करूँगा घारी चलाने। ओके, सो गाइस फ्यूलिंग अप हो गया। अब हम यहाँ से जाने वाले हैं। तो हेलो। सो गाइस, हम लोग निकल चुके हैं पेट्रोल पंप से। आप लोग टाइम स्लैप का मजा लीजिए यार। So finally we are in the car, learning driving, and look at that. Who is the driving this car right now? And मैं चला रहा हूँ अभी। मैं तुम लोगों की तरह देख नहीं सकता, आप लोगों की तरह। कैसा एक्सपीरियंस है ब्रो? बहुत ही मजा। गाड़ी तो बहुत ही अच्छा है यार, स्मूथ चल रहा है यार। थैंक यू यार, थैंक यू। ये क्रेज जाता है सुजुकी को। हाँ, देखो सुजुकी का कार है। थम्स अप सुजुकी। हाँ, सुजुकी कोका कोला थम्स अप कोका कोला। देखो वो कितना शानदार से चला रहा है। मैं उनके साथ बैठा भी नहीं। देखो मैं इधर दूसरे सीट पर हूँ। वो अभी देखो 2 गियर में चला रहा है। तो फर्स्ट टाइम में ही 2 गियर में चला रहा है यार। फर्स्ट टाइम। और इतना अच्छा से मैं कैसे चला रहा हूँ ये जानने के लिए मैं बता रहा हूँ कि मैं मुझे मोबाइल पे कार सिमुलेटर यूज करता हूँ, गेम खेलता हूँ। तो वहाँ पे थोड़ा आइडिया लग जाता है कि कैसे गाड़ी को एक्सेलरेट करना है। और हैंडलिंग बहुत ही ज़रूरी है। हैंडलिंग कैसे हैंडलिंग करना है वो सीख लिया मैंने वहाँ पे। तो काम आया इधर। हाँ, काम आ गया। तो आप लोग अगर पहले बार गाड़ी चला रहे हैं तो मोबाइल पे जरूर खेल लेना। हाँ, एक्सपीरियंस होना चाहिए ना। हाँ, एक्सपीरियंस होना चाहिए पहले। एक्सपीरियंस मतलब कुछ नॉलेज होना चाहिए किसी भी चीज़ के बारे में। समझो छोटा मोटा ही ले लो। तुम साइकिल सीख रहे हो। हाँ। साइकिल कैसे चलाता है, किस तरह से क्या करता है, वो नॉलेज होना चाहिए। मैं तो बहुत ही मजे से चला रहा हूँ। फर्स्ट टाइम चला रहा हूँ, फिर भी अच्छा लग रहा है। इसका पैर पोजीशन देखो, फर्स्ट टाइम है इसलिए बिना जूते के चला रहा है। बिल्कुल ही क्या बोलूं, मैं 5 में से 5 दूंगा उनका ड्राइविंग को फर्स्ट टाइम। फिर भी
फिर भी at sense and right is club for friends so. My God, your English is very Yeah, strong English na. strong. Like a pro, man. Hapa kene arawanesis in the village and the capable is submit in the king Hamburg. Hello, happiness vendor. तो ताकि यहाँ से चलाऊँ मैं। ये हाँ मैं तुमको बताऊंगा तुम क्या करना है। अभी तुम यहाँ से चलो, धीरे धीरे से चलो चलो चलो, थोड़ा थोड़ा क्लास पकड़ लो, उधर चलो। यस यस। Yeah. MD, JPB, it's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go. Look. I told Shorty drop it for a real one. Yeah. Go ahead and pop it, let me feel some. Do it for the boy with a bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women. If I want them, then I tell them. Don't get fly for these women. I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better. You only get jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. You know. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. MD. JPB. You already know, baby. Yeah. I said I already done it. Everything you wanna do, I already. You know that yeah. I said you know that yeah. Damn, it's gonna be a long night. So hey yo guys, तो वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। तो आप लोगों को मैं अबे चुप ना यार आप लोगों को मैं दिखा दिया। और गाड़ी बहुत अच्छा था, मतलब बलेनो कार इतना अच्छा था कि मैं पहली बार चलाया, फिर भी इतना मज़ा आया ना। गाड़ी के एक्सपीरियंस मुझे पहले एक बार भी नहीं था, फिर भी ये मेरा पहला ड्राइविंग एक्सपीरियंस था। अबे चुप एक्सपीरियंस था। तो मज़ा बहुत आया यार चलाने में, और कार तो बहुत ही स्मूथ चलता है यार। तो वीडियो को यही पे एंड करते हैं। फिलहाल वीडियो में इतना ही। तो मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर एंड सेव राइट।